Good morning. Hope you all are doing very well. Today, we are going to continue the chapter number 8, Indian Constitution and its feature. Features of the Indian Constitution is one of the most important because of the features what we are having. Our Constitution has become the world's strongest one. So let us start with the very first feature of our Constitution. It is the written, longest written document. As we people are aware that our population is very high, so obviously it is not possible for our national leaders to rule or administrate it from one place. So our Constitution has been divided, or they have been given the power into three different governments. These three different levels of government are local self-government. They are working at a village level. After that, we are having the state government, and uppermost level of the government is the central or the union government. Our Constitution has given each and every work in a separate form so that there won't be any kind of problem. Yani ki ye teeno hi level ki government ke beech mein kisi bhi tarike ka problem na ho. Isiliye hamare constitution hai bahut hi separately teeno hi government, teeno hi level ki government ke jo work hote hain wo alag alag karke bataye hain. That has been separated by the level of the government. As for this, the constituent assembly borrowed provision from the various other countries. Ab hum wapas constitution ke upar aaye to hamara sabse pehla constitution ka feature hai that it is a written और लॉन्गेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द वर्ल्ड. क्योंकि जैसे हम लोगों ने इंट्रोडक्शन यानी कि चैप्टर के स्टार्टिंग में जब पढ़ा था, सो एट दैट टाइम वी हैव सीन दैट आर कॉन्स्टिट्यूशन और आर नेशनल कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली हैज़ टेकन बहुत सारे आर्टिकल पूरे वर्ल्ड के कॉन्स्टिट्यूशंस को स्टडी करने के बाद एज पर द रिक्वायरमेंट ऑफ आवर कंट्री वी हैव रिटन और टेकन द वेरियस आर्टिकल्स फ्रॉम वेरियस कंट्रीज. सेकेंड वन, द मेकर्स मेड इट डिटेल्ड. इसका मतलब ये हुआ कि हर एक पर्टिकुलर आर्टिकल्स को, हर एक पर्टिकुलर गवर्नमेंट को, जैसे मैंने पहले ही बोला दैट आर गवर्नमेंट हैज़ बिन डिवाइडेड इनटू थ्री डिफरेंट लेवल्स. सो ईच गवर्नमेंट हैज़ गिवन द वर्क सेपरेटली एंड दिस वर्क हैज़ बिन डन वेरी ब्यूटिफुली बाय द मेकर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. Which constitution is claimed to be the longest constitution of the world? But obviously, it is the Indian Constitution. So this is very first and the most important feature of our constitution, that is that it is a longest written form of the constitution. After that, we are having the most important part, that is a single citizenship. Yani ki yahan pe hamare yahan pe कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वालों ने एक सबसे इम्पॉर्टेंट क्लॉज डाला है दैट वी शुड हैव अ सिंगल सिटीजनशिप. अब यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ सिटीजनशिप. अगर हम सिटीजनशिप के बारे में बात करते हैं, सो व्हेन यू आर बॉर्निंग या कहीं किसी एक स्टेट या किसी कंट्री में, फॉर लेट अस टेक एन एग्जाम्पल, अगर आप इंडिया में बॉर्न हो रहे हो, इंडिया के स्पेसिफिकली गुजरात में बॉर्न हो रहे हो, सो यू ऑटोमेटिकली गेट्स द राइट ऑफ इंडियन सिटीजनशिप. ऑटोमेटिकली आपका यहाँ पे वो राइट बन जाता है क्योंकि आपका बॉर्न यहाँ पर हुआ है. अब किसी भी रीज़न की वजह से आपको इंडिया से कहीं बाहर जाना है, सो यू नीड टू टेक द सिटीजनशिप, यानी कि वहाँ की गवर्नमेंट के पास से आपको परमिशन लेनी पड़ेगी. सो दैट इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फीचर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन विच हैज़ बिन अलॉटेड टू इंडियन सिटीजन्स. When we are talking about the states of our country, they are 29 and there are 7 union territories. Yani ki agar aap yahan pe born ho rahe ho to automatically aapko Indian citizenship mil jayegi. Kisi bhi reason ki wajah se jab aap bahar ki country mein ya kahin aur ja rahe ho, whether it is a professional or taking the education, aapko apply karna padta hai aur yahan ki jo citizenship hai that you have to leave and then you have to take the citizenship of the other country. Aur isi wajah se hamare yahan pe ye word hai jo bahut फेमस है दैट वी कॉल इट एज NRI. इसका मतलब क्या हुआ? नॉन रेसिडेंशियल इंडियन, यानी कि वो पर्टिकुलर पर्सन हमारे कंट्री में बॉर्न तो हुआ है पर वो हमारे कंट्री का रहने वाला नहीं है. अब इसका फ़ायदा या इसका लॉस कहाँ पर होता है? सपोज इफ वी आर टॉकिंग अबाउट और इफ़ वी आर हैविंग एनी काइंड ऑफ लॉस, जब हम किसी भी तरीके के लॉस के बारे में बात करते हैं. अब किसी भी तरीके का मतलब क्या हुआ? सपोज इफ़ आई एम हियर इन, यहाँ पर इंडिया में मैं हूँ और मेरे साथ कुछ गलत हो रहा है या मेरे घर पे चोरी हो रही है, तो आई एम हैविंग अ कंप्लीट राइट टू गो एंड कंप्लेन अबाउट द थेफ्ट हैपन इन माई
होम और माई प्लेस. लेकिन अगर कोई बाहर का पर्सन, दैट इज़ अ पर्सन हु इज़ नॉट द सिटीजन ऑफ अवर कंट्री, दे आर सपोज टू फॉलो पर्टिकुलर प्रोसीजर्स विच हैज़ बीन मैंशनड इन द कॉन्स्टिट्यूशन. सो दैट वी कॉल इट एज द सिंगल सिटीजनशिप. आई होप सिंगल सिटीजनशिप इज़ वेरी क्लियर टू यू. द नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट फीचर इज़ आर कॉन्स्टिट्यूशन नाइदर इट इज़ रिजिड. रिजिड का मतलब होता है बिल्कुल फिक्स होना, और फ्लैक्सीबल का मतलब होता है एज एंड वेन टाइम नीड्स चेंजेस वी आर एबल टू चेंज इन द कॉन्स्टिट्यूशन. रिजिड का मतलब होता है कि जो आर्टिकल्स ऑलरेडी उसमें दिए गए हैं उसमें किसी भी तरीके का चेंज ना होना. बट हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऐसा है कि जब जब हमको टाइम पर रिक्वायरमेंट होती है या जहाँ जहाँ पर रिक्वायरमेंट होती है वी आर परमिटेड टू मॉडिफाई द कॉन्स्टिट्यूशन, जिसको हम क्या बोलते हैं, वी कॉल इट एज द अमेंडमेंट. आफ्टर दैट अनदर इम्पॉर्टेंट फीचर वी हैव दैट वी कॉल इट एज द एडल्ट सफरेज. एडल्ट सफरेज का मतलब क्या होता है, हर वो पर्सन जो हमारे कंट्री में बॉर्न हुआ है और जिनकी एज 18 ईयर्स कंप्लीट हो जाती है, सो दोज पीपल आर हैविंग राइट टू गिव वोट इन द इलेक्शन, दैट पर्टिकुलर थिंग वी कॉल इट एज द एडल्ट सफरेज. वन पर्सन वन वोट पॉलिसी, दिस इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्लॉज ऑफ अवर कॉन्स्टिट्यूशन. 61st अमेंडमेंट एक्ट 1988, राजीव गांधी गवर्नमेंट. आई एम रिपीटिंग 61st अमेंडमेंट एक्ट 1988, और यहाँ पर कौन सी गवर्नमेंट थी, राजीव गांधी की. दे हैव इंट्रोड्यूस्ड दिस पर्टिकुलर पॉइंट दैट वी कॉल इट एज द एडल्ट सफरेज. जैसे कि मैंने बताया, ऑल दोज हु हैव कंप्लीटेड द एज ऑफ 18 आर हैविंग राइट टू वोट इन द इलेक्शन, यानी दिस इज द प्रोसीजर थ्रू विच वी आर गेटिंग द मोस्ट इम्पॉर्टेंट राइट टू वोट इन द इलेक्शन, दैट वी कॉल इट एज द adult suffrage. This is the whole procedure which we are supposed to follow. So these are the most important features of our constitution: single citizenship, mixture of rigidity and flexibility, adult suffrage. After that we are having पैरामिलिट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट. जब हम लोग पैरामिलिट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं, इसका मतलब ये होता है कि गवर्नमेंट इज़ डिवाइडेड इनटू वेरियस पार्ट्स. एज वी हैव डिस्कस्ड प्रीवियसली, गवर्नमेंट हैज़ बीन डिवाइडेड इनटू थ्री डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स, जिसको हम पैरामिलिट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट बोलते हैं. यानी कि हमारे जो रियल पावर्स होते हैं दैट लाइज इन द हैंड्स ऑफ द कॉमन सिटीजन्स ऑफ अवर कंट्री. कॉमन सिटीजन्स ऑफ द कंट्री का मतलब क्या होता है, ऑल दोज पर्सन, ऑल दोज इंडिविजुअल्स हु आर लिविंग इन आवर कंट्री एंड हैव कम्प्लीटेड देयर एज ऑफ 18 एंड दे हैव रजिस्टर्ड देयर नेम्स इन द इलेक्टोरल कमीशन, दैट वी कॉल इट एज द कॉमन सिटीजन और कॉमन पीपल ऑफ आवर कंट्री. सो वी पीपल आर वेरी वेल अवेयर दैट द कॉमन पीपल और द citizens are having right to vote. So as and when they feel that government is not doing any beneficial point or anything which is beneficial to them, they can change, or anytime they can ask to remove from their powers. After that we are having next important point that we call it as the federal system. Jab hum federal system ki baat karte hain, to that means we are talking about it is a union of government. जब हम यूनियन ऑफ गवर्नमेंट के बारे में बात करेंगे, दैट मीन्स वी आर सपोज टू टॉक अबाउट ऑल द थ्री लेवल्स ऑफ द गवर्नमेंट. आप सोचेंगे कि बार बार मैं ये वर्ड यूज़ कर रही हूँ, ऑल द थ्री लेवल्स ऑफ द गवर्नमेंट, बट जब हम हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बात करते हैं या गवर्नमेंट के बारे में बात करते हैं, तो हम लोग किसी भी एक लेवल के गवर्नमेंट को स्कीप आउट नहीं कर सकते. इसका मतलब क्या हुआ कि सपोज इफ़ आई वॉन्ट टू डू एनीथिंग एट अ लोकल लेवल, आई हैव टू टेक परमिशन फ्रॉम द स्टेट गवर्नमेंट एज वेल एज फ्रॉम द यूनियन गवर्नमेंट. यानी कि लोकल सेल्फ गवर्नमेंट अपने आप के लिए कुछ भी नहीं कर सकता है अनलेस एंड अनटिल इट इज़ परमिटेड बाय द स्टेट गवर्नमेंट. अब स्टेट में किसी भी तरीके का मॉडिफिकेशन करना होगा तो बट ऑब्वियस दे हैव टू टेक परमिशन फ्रॉम द सेंट्रल और द यूनियन गवर्नमेंट. यानी कि जब हम हमारे कंट्री को एडमिनिस्ट्रेट करने की बात कर रहे हैं, तो ये तीनों ही गवर्नमेंट को एक साथ मिल के काम करना पड़ेगा. दैट वी कॉल इट एज फेडरल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट. आफ्टर दैट वी आर हैविंग सेक्युलरिज्म. सेक्युलरिज्म का मतलब क्या होता है, किसी भी एक पर्टिकुलर रिलीजन का या किसी भी एक पर्टिकुलर रिलीजन को हम लोग
ओवरकम नहीं करने देते हैं। एग्जाम्पल लेते हैं इंडिया और पाकिस्तान का। हम जब इंडिया के बारे में बात करेंगे तो यू आर वेरी वेल अवेयर कि हमारे यहाँ पे बहुत सारे रिलीजन के लोग एक साथ रहते हैं विदाउट एनी काइंड ऑफ प्रॉब्लम और एनी काइंड ऑफ हेजिटेशन। वी पीपल आर फ्री टू फॉलो अवर ओन रिचुअल्स, वी आर हैविंग अवर ओन सिस्टम थ्रू विच वी आर फॉलोइंग एंड एन्जॉइंग आर रिलीजियस फेस्टिवल्स एज वेल, एंड अदर पीपल्स आर ऑल्सो ज्वाइनिंग इन दिस पर्टिकुलर सिस्टम। वेर एज इफ यू विल टॉक अबाउट द पाकिस्तान, दिस इज़ वन ऑफ द एग्जाम्पल। सो इफ यू विल टॉक अबाउट द पाकिस्तान, इट इज़ 100% इस्लाम फॉलोइंग कंट्री, यानी कि वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इस्लाम ही मेजर अमाउंट में फॉलो किया जाता है। द सेम एंड इफ यू विल टॉक अबाउट द USA, वहाँ पर क्रिश्चियनिटी फॉलो की जाती है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हम इंडिया के बारे में बात करेंगे, सो इट इज़ अ सेक्युलर स्टेट और अ कंट्री। सेक्युलर कंट्री इसलिए बोला गया है, एज आई टोल्ड यू प्रीवियसली, वी आर फ्री टू फॉलो अवर ओन रिलीजन और कल्चर। आफ्टर दैट वी आर हैविंग वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर ऑफ अवर कॉन्स्टिट्यूशन, दैट वी कॉल इट एज अ इंडिपेंडेंट जुडिशरी। जुडिशरी का मतलब क्या होता है? टू गेट जस्टिस, यानी कि यहाँ पर हम लोग कर रहे हैं हमारे जो कोर्ट या प्लेसेस है जो हमारे किसी भी इनजस्टिस को हमको जस्टिस दिलाते हैं, यानी हियर वी आर टॉकिंग अबाउट द सुप्रीम कोर्ट एज वेल एज हाई कोर्ट एंड रेस्ट ऑफ द कोर्ट्स विच इज़ वर्किंग एट अ लोकल लेवल। अब यहाँ पे हम लोगों को इंडिपेंडेंस मिला है, यानी कि हमारी जुडिशरी, हमारी जुडिशियल बॉडी को टोटली फ्री किया है। दे आर नॉट परमिटेड, दे आर नॉट सपोज टू फॉलो आइदर टू स्टेट गवर्नमेंट और टू द सेंट्रल गवर्नमेंट। वॉट एवर डिसीजन्स विल बी गिवन बाय द कोर्ट इज गोइंग टू बी द फाइनल, बट हियर वी आर हैविंग अ सिस्टम टू फॉलो। वी आर हियर ऑल्सो हैविंग थ्री लेवल्स ऑफ द कोर्ट्स, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट जिसको हम लोक अदालत बोलते हैं। आफ्टर दैट वी आर हैविंग वेरियस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जिसको हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है, क्रिमिनल एंड द सिविल कोर्ट्स। एंड देन वी आर हैविंग हाई कोर्ट विच इज़ लोकेटेड as per the state, yani one high court for each state, and we are having one supreme court which is located at Delhi. So this is the level of the courts as well, or a judiciary as well. That means suppose if you are not satisfied with the local decisions of the local self government, then you can give this particular application in the above or the upper court, that we call it as a high court. Aur wahan se bhi agar aapko satisfaction nahi milta, then you can go to the supreme court. Thus judiciary is quite independent. After that we are having another feature that we call it as a bicameral legislature. Bicameral ka matlab kya hai? Hamare yahan pe do हाउसेस है। जब हम लोकसभा के बारे में बात करते हैं या हम पार्लियामेंट के बारे में बात करते हैं, तो वी आर हैविंग टू हाउसेस। वन इज़ अ लोकसभा, यानी कि हाउस ऑफ द कॉमन पीपल। आफ्टर एवरी 5 years जब भी हमारे यहाँ पे इलेक्शंस होता है, सो कॉमन पीपल और कॉमन सिटीजन्स आर हैविंग राइट टू गिव द वोट एंड दे आर परमिटेड टू सिलेक्ट देयर ओन गवर्नमेंट बाय इलेक्टिंग देम। सो दैट वी कॉल इट एज अ लोकसभा। एंड इन द सेम मैनर वी टू हैव द राज्यसभा। राज्यसभा में जो होता है वो इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है, यानी कि लोगों ने जो सिलेक्ट किए हैं लोकसभा में, हमारे जो लीडर्स हैं उन्हीं में से आगे जाके दूसरे लोग राज्यसभा में जाते हैं, वहाँ पे फिर से एक बार इलेक्शन कंडक्ट होता है। अब जैसे जैसे ये चैप्टर्स आगे पढ़ेंगे, वैसे वैसे ये सारे प्रोसीजर्स आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से क्लियर होते जाएंगे। सो दैट इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फीचर, यानी कि दो हाउसेज होते हैं हर एक पार्लियामेंट में, वो सिर्फ स्टेट के लिए नहीं है, कंट्री के लिए भी इम्प्लीमेंट होता है। आफ्टर दैट वी आर हैविंग इमरजेंसी पावर्स। व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द इमरजेंसी पावर, हमारे यहाँ के जो प्रेसिडेंट है, ये जो पावर्स है दैट लाइज इन द हैंड्स ऑफ द आर प्रेसिडेंट, दैट इज़ वेरी फर्स्ट सिटीजन ऑफ आर कंट्री। अब इमरजेंसी पावर क्या होता है, दो या तीन तरीके से हम लोग इसको समझ सकते हैं। व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द इमरजेंसी पावर, सबसे पहले तो जब आर्म्ड रिबेलियन होता है, यानी कि आर्मी के थ्रू किसी भी कंट्री या किसी भी कंट्री ने हमारे ऊपर अटैक किया होता है, तो दैट वी कॉल इट एज अ इमरजेंसी। उस टाइम पे स्टेट के जितने भी राइट्स होते हैं वो सारे ले लिए जाते हैं। ऑल द पावर लाइज इन द हैंड्स ऑफ द प्रेसिडेंट, क्योंकि उस टाइम पे ये सिचुएशन नहीं होती है कि वो सबके साथ में डिस्कस कर सके। सो दे नीड टू टेक द डिसीजंस इमीडिएटली, बिकॉज ऑफ दैट ओनली द पावर डायरेक्टली गोज इन द हैंड्स ऑफ द प्रेसिडेंट। सेकेंड इमरजेंसी होता है व्हेन वी आर हैविंग प्रॉब्लम इन अ फाइनेंशियल कंडीशन।
currently you are having one of the example. Due to COVID or Corona, you people are aware that we are having lockdown. अब lockdown हुआ तो यानी यहाँ पे किसी भी तरीके का ना production हुआ है ना financial किसी भी तरीके का transaction हुआ है. So up to some extent we are able to solve the problem, but if we don't, then this particular situation even can be called as an emergency. So इस time पे प्रेसिडेंट के पास पूरे के पूरे पावर्स है, वो जो डिसीजन लेना चाहे वो ले सकते हैं. सो दैट वी कॉल इट एज अ इमरजेंसी पावर. आफ्टर दैट वी आर हैविंग स्पेशल प्रोविजन फॉर द माइनॉरिटीज. दिस इज़ वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट फीचर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, बिकॉज दिस पर्टिकुलर फीचर गिव्स इक्वालिटी अमंग द सिटीजन ऑफ द कंट्री. अब ये माइनॉरिटी प्रोविजन इसलिए बनाया गया है, दिस इज़ वन ऑफ द most important thing, so that we can bring the lower communities or the communities which are lying in a remote part of our country can be come or can get the equal right as a people, those who live in a remote area. Or dusre words mein agar bola jaye to jinke paas na to equal right hai, jo pure villages mein ya city mein dusre upper caste ke jaise ghoom sakte hain ya unke jaise padhai kar sakte hain, jo restricted hain unko equally khane peene ko mile, unka growth equal ho, isi purpose se unko proper education mile, isi purpose se jab government ne ye प्रोविजन किया है कि रिजर्वेशन वुड बी देयर इन द एजुकेशन फील्ड, इट विल बी देयर इन अ प्रोफेशनल फील्ड. सो इन दैट मैनर दे वांटेड टू मेक द सिटीजन ऑफ आवर कंट्री इक्वल. सो दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. आफ्टर दैट वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द फंडामेंटल राइट्स एंड द ड्यूटीज ऑफ आवर कॉन्स्टिट्यूशन. नाउ व्हाई दिस पर्टिकुलर राइट हैज़ बीन गिवन टू अस, दिस आर द सिक्स इंपॉर्टेंट फंडामेंटल राइट विच हैज़ बीन डिस्क्राइब बाय द कॉन्स्टिट्यूशन. जब हम फंडामेंटल राइट्स के बारे में बात करते हैं तो ये अलग अलग राइट्स हमको दिए हैं जो हमारे डेवलपमेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. इसके बारे में हम लोग यहां पे ज्यादा डिस्कस नहीं करने वाले हैं. बेसिक थिंग एज यू हैव ऑलरेडी अंडरस्टूड, राइट्स यानी कि हमारे अधिकार. जब हम हमारे राइट्स के बारे में बात कर रहे हैं, इन द सेम मैनर वी आर सपोज टू थिंक अबाउट द राइट्स ऑफ द अदर, यानी दूसरों के जो राइट है वो हमारी ड्यूटीज है. अगर एक एग्जाम्पल यहाँ पे मैं लूँगी, अगर मैं ये बोल रही हूँ कि मुझे आज ये पर्टिकुलर चीज़ के लिए यहाँ पे पीस चाहिए, और सामने वाला जब वही काम कर रहा है और मैं उसको उनके हिसाब से टाइम नहीं दे रही हूँ, सो डेफिनेटली मैं कहीं ना कहीं उनके साथ में इनजस्टिस कर रही हूँ, क्योंकि मेरे जो राइट है वो सामने वाले की ड्यूटी है. अगर सामने वाले की ड्यूटी है उस टाइम पे, तो इन द सेम मैनर आई टू हैव माय ड्यूटी एज एंड वेन दैट पर्टिकुलर पर्सन इज़ फॉलोइंग देयर राइट्स. सो इन अ अदर वर्ड, वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में हर बार आता ही आता है, दैट राइट्स एंड ड्यूटीज आर द टू साइड्स ऑफ वन कॉइन. इसका मतलब यही हुआ कि जब हम राइट्स के बारे में बात कर रहे हैं तो ड्यूटीज ऑटोमेटिकली पीछे पीछे आती है, या हम जब ड्यूटीज के बारे में बात कर रहे हैं तो राइट ऑटोमेटिकली कम्स विद द ड्यूटीज. सो वी कैन नॉट सेपरेट राइट एंड ड्यूटी फ्रॉम ईच अदर. सो दिस इज़ वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट टॉपिक और feature of the constitution about which we are going to talk in a whole chapter. After that we are having directive principle of the state policy, and then we are having last the most important topic that we call it as a preamble. Let us come back to the directive principle of the state policy. Again iske bare mein hum log pura detail mein nahi padhne wale hain, because when we are going to talk about fundamental rights and duties in a whole chapter, we are going to have this particular topic as well. Directive principle ka matlab ye hota hai ki kahin na kahin hum logo ko state government, jaise fundamental rights union government को गवर्नमेंट के पास है पूरे कंट्री के लिए, वैसे ही डायरेक्टिव प्रिंसिपल स्टेट्स के लिए है जो उनके यानी कि सिटीजन्स के राइट्स को प्रॉपर अलाउ करे और उनको एंजॉय करने की परमिशन दे. सो दैट वी कॉल इट एज अ डायरेक्टिव प्रिंसिपल फॉर मेकिंग वेरियस काइंड ऑफ अ पॉलिसी. आफ्टर दैट वी आर हैविंग प्रीएम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. प्रीएम्बल के बारे में इस चैप्टर के बिगिनिंग में हम लोग बहुत कुछ डिस्कस कर चुके हैं. सो दिस इज आई एम जस्ट सिंपली टचिंग दिस पर्टिकुलर टॉपिक दैट वी कॉल इट एज अ प्रीएम्बल, यानी कि इंट्रोडक्शन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. सो दिस इज द 14th फीचर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. आफ्टर दैट वी आर हैविंग अनदर इंपॉर्टेंट फीचर दैट वी कॉल इट एज अ बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन. बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन का मतलब क्या होता है कि हमने जो बेसिकली या जो भी हमारे फीचर्स है जो कॉन्स्टिट्यूशन में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने ऐड किए हैं, जब जब
एज एंड व्हेन इट रिक्वायर्ड, जहाँ जहाँ पर ज़रूरत पड़ी है वहाँ वहाँ पर किस तरह से और कौन सी कमेटी ने वर्कआउट करके मॉडिफाई किया है या अमेंडमेंट किया है. सो बेसिकली इंफॉर्मेशन विल बी गिवन इन दिस पर्टिकुलर फीचर एंड बिकॉज ऑफ दिस फीचर ओनली आर कॉन्स्टिट्यूशन इज परमिटेड टू हैव मॉडिफिकेशंस और द अमेंडमेंट्स. सो दिस आर सम इम्पॉर्टेंट फीचर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन विच वी हैव डिस्कस्ड इन वेरी मच डिटेल विद दिस. After at the end of this three videos, already two videos have been uploaded and this is the third one. So at the end of this particular video, chapter number 8, very first chapter of your syllabus has been completed. I'm expecting that you have watched or observed videos properly. Two PDF already I have shared, and in the same manner I am going to share some more question answers for this. So I hope it is very clear to you. If any doubt, any question, it will be solved in the live session. Thank you.